نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. 12. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. زمین پہ چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے علم کی، اسے جو پچھلی آیت تھی اس میں بات ہوئی، اللہ کے علم کی وسعت کی بات ہوئی. اب یہاں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ اللہ کے علم کا اندازہ دیکھیے کہ دنیا کے اندر موجود ہر جاندار، ہاں وہ پتھر کے اندر کالی رات میں کالا کیڑا ہی کیوں نہ ہو، اللہ اس کو بھی رزق عطا کرتا ہے. یعنی رزق کی ذمہ داری اللہ نے اپنے سپرد لی ہے، جس کی تقدیر میں جو لکھا ہے اس کو وہ مل جاتا ہے، یہ اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. لیکن یہاں پہ ہمیں دو چیزیں سمجھ میں آتی ہیں. رزق تو اللہ عطا کرتے ہیں، اللہ کے ذمہ ہے، لیکن اگر انسان یہ سوچنا شروع کرے کہ میں تو کوشش ہی نہیں کروں گا، جو اللہ نے دینا ہوا دے دے گا. بہت سے گھرانے ایسے ہیں جس میں ہر درمی کی انتہا ایسی ہے مرد حضرات کی کہ وہ یہ سوچ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو رزق اللہ نے دینا وہ گھر آ جانا ہے، اگر میں کوشش کروں تب بھی ملنا ہے، نہیں کروں تب بھی کسی نہ کسی صورت میں مجھے مل جانا ہے. پھر کیا ہوتا ہے، جب کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تو اس گھر کی پھر عورتیں ذمہ داری کو نبھانے کے لیے باہر نکلتی ہیں. تو اللہ نے رزق کی ذمہ داری تو لی، لیکن توکل کے ساتھ ساتھ اسباب اختیار کرنے ضروری ہوتے ہیں. توکل پورا رہ کے محنت کرنے کے بعد یہ سوچنا ہے کہ مجھے اللہ تعالی نے عطا کر دینا ہے، میری محنت ضائع نہیں جائے گی. تو توکل اونٹ باندھ کر کرنا ہے. حدیث میں ہے نا کہ اگر آپ اونٹ کو باندھیں نہ اور کہیں کہ میرا اونٹ کہیں پہ بھی نہیں جائے گا تو یہ توکل نہیں ہے. توکل یہ ہے کہ آپ اپنا اونٹ باندھیں اور کہیں اور سو جائیں اور کہیں کہ اللہ میرے اونٹ کی حفاظت کرے گا، میرا اونٹ کھول کے کوئی نہیں لے کے جائے گا. اس کو توکل کہتے ہیں. اسباب اختیار کرنے ضروری ہوتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ اگر تم اللہ پہ توکل کرو جیسا اس پر توکل کا حق ہے تو یقیناً تمہیں اس طرح رزق دیا جائے جیسے پرندوں کو دیا جاتا ہے. وہ صبح نکلتے ہیں تو خالی پیٹ ہوتے ہیں، شام کو آتے ہیں تو ان کے پیٹ بڑے ہوئے ہوتے ہیں. اب اس حدیث میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، توکل کے ساتھ ساتھ اسباب. اسباب کیا ہیں؟ وہ صبح نکلتے ہیں گھروں سے اور شام کو آتے ہیں تو پیٹ فل ہوتے ہیں. تو انسان نکلے تو صحیح، اسباب اختیار تو کرے، پھر دیکھیے اللہ اس کو رزق کیسے ادا کرتے. یہ کانسیپٹ جو ہے نا یہ بھی ہمارا کلیئر ہونا ضروری ہے. تو آج شروع کی ہی آیات میں ہمیں ایک بہترین لیسن ملا، توکل پلس محنت. تو پھر اللہ کی رحمت ہو تو پھر انسان کو بہت زیادہ نواز دیا جاتا ہے.
इस आयत के बाद अल्लाह सुब्हान तआला ने अपनी बाकी कुदरतें और हिकमतों का जिक्र किया और कहा कि ये सारी चीजें जो अल्लाह ताला ने नाजिल की क्योंकि लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि ये देखा जाए कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। रिस्क, ये आसमान, ये सितारे, ये हर चीज जो अल्लाह ने दरख्त और जानवरों को इंसानों के लिए पैदा की इसीलिए ताकि उसकी आजमाइश की जा सके। आप वो सोचें, इतनी बड़ी जिम्मेदारी कोई ले रहा है तो उसको कुछ ना कुछ तो देना है। क्या देना है? अपने आमाल दिखाने। ये ना हो कि अल्लाह ने नवाज दिया ज्यादा और हम भूल ही जाएं उसको देने वाले को। तो मकसद क्या है अल्लाह का इंसान को ये सब कुछ अता करने का? लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। थोड़ा सा आगे बढ़े तो अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً, अगर हम इंसान को अपने किसी रहमत का मजा दें और फिर रहमत उससे छीन लें तो वो क्या करता है बजाय आजजी अख्तियार करने की? इन्नहु लयऊसुन गफूर, वो बड़ा मायूस और नशुकरा हो जाता है, अपने आप को कोसने लगता है, अपनी किस्मत को कोसने लगता है। मेरे साथ तो हमेशा से ऐसा होता आया है, मेरे साथ तो कभी सही हुआ ही नहीं, अल्लाह हर दफा मेरे साथ ही ना इंसाफी करते हैं, नाउज़ बिल्ला। तो इंसान फौरन से जितनी भी अल्लाह ने नेमतें दी होती है ना, उन सब नेमतों को भूल जाता है, बस वो याद ही नहीं रहता कि अल्लाह ने कभी उसको कुछ दिया भी था। और मजीद आगे बढ़े तो इन्हीं आयात के अंदर अल्लाह सुबहाना तआला अगली आयत में फरमाते हैं कि जब इंसान को अल्लाह तकलीफ के बाद रहमत से नवाजते हैं, उसकी तकलीफ दूर हो जाती है, अब उसकी जिंदगी में नेमतें आती हैं, तो पता है क्या करता है? इन्नहु लफारिहुन फखूर, फूल ही नहीं समाता, अपने आप को पता नहीं क्या समझने लगता है, उसके कदम ही जमीन पे नहीं लगते। तो जब तकलीफ हो जाए, आजिज होने की बजाय खुद को क्रेडिट देते हुए फखर ही करता रहता है, अल्लाह का शुक्र ही नहीं अदा करता। इसीलिए तो फिर जल्दी उन चीजों के अंदर नेमतों तो उनसे बरकते खत्म हो जाती है। तो क्या सीखने को मिला हमें कि हमने जब नेमत मिले तो भी अल्लाह को याद करना है, जब नेमत ले ली जाए तो भी अल्लाह को याद करना है। और मोमिन का हाल ऐसा ही होता है, इल्लल्लज़ीन सबरू वअमिलुस सालिहात, कि लेकिन वो लोग जो सब्र वाले हैं, जो मोमिन हैं, वो ये ऐसा नहीं करते कि जब उनको खुशी मिलती है तो फूले नहीं समाते और मुसीबत में रब को भूल जाते हैं, उनका हाल ऐसा होता ही नहीं। मोमिन का तो हाल ही बहुत अजीब होता है, वो खुशी के अंदर भी अल्लाह को याद करता है और गमी के अंदर भी अल्लाह ही के करीब जाता है, कोसता नहीं है अपनी किस्मत को, वो हर हाल में राजी रहता है। तो तीन तरह के लोगों का यहाँ पर जिक्र किया, यानी तीन कंडीशंस है हमारे पास और उसमें दो कैटेगरीज आ जाती हैं। एक मोमिन बंदा है जो नेमत मिलने पर भी अल्लाह को याद करता है, नेमत के छिन जाने पर भी अल्लाह के सामने जाके गिड़गिड़ाता है। इसके बरक्स वो नशुकरा बंदा कफूर, जो नेमत मिल जाए तो फूल ही नहीं समाता, अपने आप को पता नहीं क्या समझने लगता है, और जब नेमत वापस ले ली जाए तो फिर नशुकरा, अल्लाह ने जो नेमतें दी थी कभी उसको याद ही नहीं आता कि अल्लाह ने फलां भी नेमत दी थी। एक वक्त था अल्लाह ने उसको कितनी इज्जत दी थी, एक वक्त था माल में बरकतें थी, लोग उसको बुलाते थे, आज अगर अल्लाह ने उसको बीमारी में मुबतला कर दिया तो भूल ही गया। अमली काम क्या है हमारा कि हमने इन चीजों को चेक करना है। अहादीस में देखिए, सही बुखारी की हदीस है, सही अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों को पहुंचने वाला कोई दुख, तकलीफ, गम, अजियत और दर्द ऐसा नहीं, हाँ उसके पैर में कांटा ही चुभे, लेकिन अल्लाह उसकी वजह से उसके गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। आप वो सोचिए, इतना अहम पैकेज हो और मोमिन खुश ना हो? मोमिन को यकीन होता है कि उनके पैगंबर ने, उनके लीडर ने जो जो कहा वो ठीक कहा है,
इसलिए वो दुख के अंदर परेशान ही नहीं होता, वो अपने पैकेज को जाया नहीं होने देता। एक और हदीस है कि जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन जब लोग आएंगे अल्लाह के पास, जिनको तकलीफें दी गई, तकलीफें पहुंची होंगी दुनिया की जिंदगी में, तो जब वो देखेंगे ना कि इतना सुकून आज, तकलीफ की इतनी प्यारी नेमत, इतना प्यारा इनाम, तो कहेंगे काश उनके जिस्म को कैंचियों से काट दिया जाता। यकीन जाने दुनिया के अंदर अगर आजमाइशों के बाद एक बेहतरीन तोहफा मिल जाए ना, तो इंसान कहता है कि अल्लाह इतनी खूबसूरत नेमत दे दी, अगर मुझे पता होता मेरी कुर्बानी का सिला ये है तो मैं अपनी कुर्बानियों को खुशी खुशी देती, मैं इस कुर्बानियों पर अपने माथे पे शिकन भी ना आने देती, दिल के अंदर हल्की सी शिकायत और शिकवा और कुछ सवाल भी ना उठता। इतना खूबसूरत इनाम, तो वाकई जन्नत में जाकर इंसान कहेगा इतना सुकून, काश हमारे जिस्म ही काट दिए जाते और आज सुकून में और इजाफा हो जाता। तो हमने क्या करना है, प्रैक्टिकल काम, हर हाल में अल्लाह को राजी करना है, ना इतराना है ना मायूस होना है। तकलीफ आए परेशान नहीं होना, तकलीफ आए तो खुद को दुनिया का सबसे मासूम और खुद तर्स इंसान नहीं समझ लेना, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश है, लिया बलुआ अय्युकुम अहसनु अमला, ये माइंड में रखना है, लिया बलुआकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह तो मुझे ये चेक कर रहे हैं, देकर भी कि ये क्या करता है और लेकर भी कि इसकी क्या कैफियत होती। तो इंशाल्लाह अल्लाह सुबहान ताला को हमने खुश करना है, उसको राजी करना है। आगे बढ़े तो फिर एक खूबसूरत चीज और एक जिंदगी की हकीकत, ये कुछ कुरानिक जर्म्स आप कह सकते हैं, पूरे का पूरा तो नहीं हम थोड़ा बयान कर सकते हैं, यानी जो जो चीजें हमें सीखनी है, अपने अमल के अंदर लानी है, तो उसको हम इंशाल्लाह देखेंगे। अगली आयत थोड़ा सा आगे बढ़े तो हमें मिलती है, मा कैना युरीदुल हयात दुनिया, वो बंदा जो दुनिया की जिंदगी चाहता है, जो दुनिया की जीनत चाहता है, चाहता है कि वो कोशिश कर रहा है, वो आजमाइशों को बर्दाश्त कर रहा है, वो सब्र कर रहा है, अब क्या हो उसको उसका बदला दुनिया में दे दिया जाए, मुझे तो मेरे सब्र का फल ही नहीं मिला। कहते हैं ना हम, इतनी देर हो गई है मुझे सब्र करते, मेरा तो अब सब्र ही खत्म हो गया। आपको पता है सब्र एक ऐसी चीज है, जितना करेंगे ना उतनी कैपेसिटी करने की बढ़ती जाएगी। आप सोचिए, आप एक स्किल सीखते हैं, आप टीचर हैं, जब आप स्टार्ट करते हैं जॉब तो आपके एक्सपीरियंस नहीं होता, आहिस्ता आहिस्ता आप एक्सपीरियंस वाले एक टीचर बन जाते हैं, अब आपके लिए पढ़ाना आसान हो जाता है, मुतालिया भी नहीं करना पड़ता। इसी तरह शुरू शुरू में सब्र करने के लिए आपको मुतालिया करना पड़ता है, आपको मोटिवेशन की जरूरत होती है, लेकिन एक वक्त आता है कि आपका अंदर बाहर सब्र में हो जाता है, फिर कुछ भी कोई कह दे आपको परेशानी नहीं होती, क्यों, क्योंकि आपने सीख लिया होता है सब्र करना। तो जो बंदा दुनिया की जिंदगी के अंदर बदला चाहता है ना, फिर आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं होता। अगर बर्दाश्त कर रहे हैं इसलिए कि अल्लाह से अजर लेना है, तो फिर लोगों से उम्मीदें बांधना हमें बंद करनी होगी, अगर लोग रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दे रहे तो भी हमें अपने अच्छी क्वालिटीज को, अपनी नेकियों को खत्म नहीं करना कि हम कहें कि लोग मेरे साथ अच्छा नहीं करे तो मैं भी बुरा करना शुरू कर दूं। तो अगर हमें दुनिया के अंदर ही बदला चाहा तो फिर आखिरत हमारे लिए कुछ नहीं हमें देगी। आपने यह हदीस भी पढ़ी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन अल्लाह के सामने एक शहीद आएगा और उसे जहन्नम में फेंक दिया जाएगा, एक कारी आएगा उसे जहन्नम में फेंक दिया जाएगा, और एक खर्च करने वाला, सदका खरात करने वाला है उसे जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। वो लोग कहेंगे ऐसा क्यों हो रहा है कि हमें मुंह के बल घसीट कर जन्नत में जहन्नम में फेंका गया है, तो कहा जाएगा कि तुमने ये कोशिशें इसलिए की थी ताकि तुम्हें दुनिया के अंदर इसका बदला दे दिया जाए, शहीद इसलिए हुआ ताकि वाह वाह हो,
कुरान इसलिए पढ़ रहे थे ताकि लोग कहें कि कारी ये कुरान है। तुमने सदका खैरात इसलिए किया ताकि लोगों के नंबर प्लेट लगवा सको और लोगों के सामने अपनी बड़ाई बयान करवा सको। दुनिया में ये सब कुछ तुम्हें मिल गया था, अब आखिरत में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं, तुम्हें कुछ भी अता नहीं किया जाएगा। तो देखिए क्या चीज समझ में आई कि अमल करना काफी नहीं होता, हमें नियतों में भी इखलास पैदा करना है। अगर बदला आखिरत में चाहते हैं तो फिर दुनिया से बेनियाज होना पड़ेगा, अगर दुनिया से बदला चाहते हैं तो फिर आखिरत से बेनियाज होना पड़ेगा। और याद रखिए आखिरत की बेनियाजी अफोर्डेबल नहीं है। आखिरत से बेनियाज हो गए ये बात हमें अफोर्ड नहीं है, नहीं कर सकते हम। आखिरत में क्या करेंगे, किसके पास जाएंगे, कौन थामेगा हमें, नहीं मैनेज कर पाएंगे। आखिरत नहीं दांव पे लगा सकते, आखिरत को बचाना है तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हमें अपनी कोशिशों का बदला दुनिया में लेने की बजाय हमारी नजर आखिरत पे हो। ठीक है, खुद से पूछिए क्या हम भी तो नहीं कोशिश इसलिए कर रहे कि दुनिया में बदला मिल जाए। बिल्कुल भी नहीं, अल्लाह नहीं, हमें आखिरत में लेना है, हमें नहीं चाहिए। हाँ रब्बना आतिना फिर दुनिया वाली दुआ जरूर करें कि अल्लाह हमारी दुनिया भी बेहतर कर दे, लेकिन अगर दुनिया में उतनी कोशिश जितनी की है उसका बदला ना मिले तो परेशान ही नहीं हो। अल्लाह ने जो फल आखिरत में आपको के लिए रखा है वो पढ़ी है ना हदीस कि जब मिलेगा तो लोग कहेंगे काश कैंचियों से काट दिया जाता। तो बस जहन में क्या रखना है कि जो जागते हैं सुबह सवेरे सीखते हैं, ये कोशिशों का बदला भी अल्लाह ने आखिरत में देना है। इनकी बरकतें तो महसूस कर सकते हैं लेकिन जो अजर है, कितना अजर है इसका अंदाजा अगर हमें हो जाए तो शायद हम बुरी रात इसके इंतजार में ना सो सकें। हम बहुत जल्द बदला लेने और अजर लेने वाले लोग हैं ना, हमें आखिरत में जो अजर मिलना है उसकी कभी फिक्र हुई नहीं और ना हमने उसको कभी काउंट किया। वह है काउंटलेस है लेकिन अंदाजा भी नहीं लगाया। आप रोज अंदाजा लगाया करें किसी एक दिन कि कितने लफ्ज हमने सीखे, कितने सुने, कितने अदा किए, फिर उनको काउंट करें। जो अल्लाह ने एक स्केल बताया, एक हर्फ की 10 नेकियां, काउंट करते जाएं तो अजर सवाब का अंदाजा, और दूसरा कुरान की गवाही, कुरान एक खुशबू बन जाता है, कितना कुछ दिया जाता है। फिर अगर अमल करेंगे और उसे पढ़ते रहेंगे तो प्रोटोकॉल जो मिलना है आखिरत के अंदर, पेरेंट्स को जो प्रोटोकॉल मिलना है, अल्लाह के नजर में कुर्बत जो मिलनी है, कितना कुछ है ना। लेकिन हम देखते हैं कि इसकी वजह से दुनिया में मुझे क्या मिल रहा है, दुनिया के अंदर देखते हैं दुनिया कितनी मुझे मिल रही है कि नहीं। दुनिया नहीं देखें, आखिरत इंशाल्लाह अपनी अपने प्रैक्टिकल वर्क में लिखे, मुझे आखिरत को सामने रखकर जिंदगी गुजारनी है, यही है मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी। फिर देखिए सब्र करना आसान हो जाएगा, कुर्बानी देना आसान हो जाएगा, लोगों को माफ करना आसान हो जाएगा, नेमत छिन जाए मैनेज करना आसान हो जाएगा, नेमत मिल जाए शुक्र करना आसान हो जाएगा। क्यों, नजर किसकी है, मंजिल की तरफ। जिसकी मंजिल बड़ी होती है उसका सफर बड़ा अच्छा गुजरता है। क्यों, चाहत होती है ना, जब आपको पता हो मैंने टॉप करना है, गोल्ड मेडलिस्ट बनना है, तो फिर रात को जब आपको नींद आती है अचानक आता है गोल्ड मेडलिस्ट, मुझे सबके सामने पहनाया जाएगा ये तमगा, उठ खड़े होते हैं आप, आंखों के अंदर से सारी नींद खत्म, सुस्ती खत्म और चमक आ जाती है। जन्नत को सामने रखेंगे, जन्नत की खुशियों और राहतों को सामने रखेंगे, फिर क्या होगा, जब फिर सुस्ती आएगी, काहली आएगी, फौरन आंखें खुल जाएंगी। मंजिल बड़ी होनी चाहिए। और देखिए अल्लाह ने कितनी खूबसूरत बातें जो है ना हमारे सामने आज रखवाई हैं, ये अल्लाह की प्लानिंग है। ये बातें बेतरतीबी अंदाज के अंदर कट्ठी की जाती हैं और फिर एक चेन बन जाती है, एक जंजीर बन जाती है। थोड़ा सा अगर हम आगे बढ़े तो नूह अलैहिस्सलाम का वाक्या शुरू हो जाता है। तो नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को
दावत देते हैं, उनको सिखाते हैं। उनकी कौम वाले बजाय इसके कि उनकी बात को माने, उनको टॉन्ट करने लगते हैं, हर्ट करते हैं, उनकी बात ही नहीं मानते। उनको लगता है कि हम नूह अलैहिस्सलाम को माल और दौलत की वजह से इम्प्रेस करके उनके टारगेट से, उनके मकसद से उनको हटा देंगे। लेकिन वो क्या कहते हैं, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, बेशक मेरा अजर अल्लाह के जिम्मे है, मुझे तुम्हारा माल नहीं चाहिए। पिछली आयत के साथ ये आयत कनेक्ट हो रही है ना, लोगों से हमें इज्जत नहीं चाहिए, लोगों से माल नहीं चाहिए। मुसलिह इंसान को क्या होना चाहिए, बेनियाज। मुसलिह बंदे के अंदर बेनियाजी जरूरी होती है, वो सिर्फ अल्लाह के लिए करता है। अगर कोई भी दीन का काम हम कर रहे हैं ना, दावा का काम अल्लाह ने हमारे जिम्मे हमें सौंप दिया है, हाँ वो एक छोटा सा फ्लाई ही क्यों नहीं बना रहे हम कुरान पर या आयात पर, या किसी को दावत ही क्यों नहीं दे रहे मजीद कुरान के साथ जुड़ने की एक स्टेटस के जरिए। तो क्या सोचे, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा अजर अल्लाह के सुपुर्द है, मुझे सैलरी अल्लाह ने देनी है। आप खुद सोचिए, अल्लाह की सैलरी दुनिया के किसी बंदे की सैलरी के इक्वल, क्या उसके मुकाबले में भी नहीं खड़ी हो सकती। दुनिया की सैलरी अल्लाह की सैलरी के मुकाबले में है ही नहीं मुकाबला, सवाल ही नहीं पैदा होता। तो इसलिए अल्लाह के कुरान की मुलाजमत करने के लिए दुआएं किया करें, अल्लाह हमें दावा के काम के लिए चुने, अल्लाह हमें हमसे काम ले और हम अल्लाह से सैलरी ले, सफ में खड़े हो जाए। और फिर कहें जो पैकेट अल्लाह आप लोगों को देते हैं, इस दफा सैलरी में मेरा नाम भी लिखे। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, कोई एक अच्छा और रहम दिल कंपनी का जो लीडर हो या बॉस हो, तो कितनी खुशी होती है ना कि कितना अच्छा है और इस पे मुझे पूरी उम्मीद है, ये बहुत रहम दिल है, ये बोनस भी देता है, ओवर टाइम लगाने पर भी देता है, इसकी तरफ से मुझे बहुत सी और भी रिवार्ड्स मिलते रहते हैं। तो अल्लाह के रहम के बारे में आपका क्या अंदाजा है, अल्लाह की के इनामात देने के बारे में आपकी क्या सोच है? तो अगर यकीन है कि मेरा रब मेरा अजर जाया नहीं करता और वो मुझे बंदों से भी ज्यादा नवाजता है, बंदे तो कुछ दे ही नहीं सकते, बंदे क्या देंगे, 100 हजार लाख मैं नहीं इस पे राजी हो सकती, मुझे इतनी कम सैलरी नहीं लेनी, मुझसे मुझे नहीं ये चाहिए, मुझे ज्यादा चाहिए। सोच बड़ी रखें, मुझे काम पे राजी नहीं होना, मुझे मिलियन प्लस पे, मुझे मुझे ऐसी चीज चाहिए जो कभी ना खत्म होने वाली हो। अपनी सोच बड़ी रखेंगे अजर के पॉइंट ऑफ व्यू से, या अजर लेने के लिए देखिए अमल कैसे बढ़ते हैं, देखिए कैसे दिल चाहेगा अल्लाह के दीन की खिदमत करने को, कैसे दिल चाहेगा दावा का काम करने को। ठीक है, तो माइंड बदले ना तो फीलिंग्स भी बदल जाती हैं, फिर जितनी भी थकन हो फिर आपको टेंशन नहीं होती, आप कहते हैं थकना ही है ना, मैंने दुनिया के काम करके भी थकने, तो क्यों ना अल्लाह मुझे अपने कामों में थका दे। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा अजर मेरी सैलरी मेरी जॉब अल्लाह के लिए, और मुझे यकीन है कि एक ऐसा ऐसी मुझे पेमेंट की जाएगी जिसका कोई हिसाब ही नहीं है इंशाल्लाह। जितनी बड़ी सोच होगी, जितना बड़ा अल्लाह के बारे में गुमान होगा, यकीन जाने आपको अल्लाह उतना ही नवाजेंगे। एक बार सोच के तो देखिए, एक बार हिम्मत करके तो देखिए कैसे अल्लाह मैनेज करते हैं आपके कामों को। लेकिन इसको ऑप्शन पे नहीं रखें, अगर अल्लाह ने इसको जिम्मेदारी दे दी तो उसको ये ना समझें कि एक फॉर्मेलिटी है, जब चाहे कर लें जब चाहे छोड़ दें।
क्या आप कहीं पे जॉब करें तो ऐसा करते? नहीं ना, दो चार अगर हम लीव ले लें तो वो पक्की हो जाती है। क्या आप पूरा सेशन छुट्टियां करें और फिर बाद में आए? तो फिर दिन के कामों के अंदर हम क्यों क्यों हम ऐसे करते हैं? जब दिल चाहता है तो आगे बढ़ जाते हैं, जब दिल चाहता है तो उस जगह को छोड़कर ऐसे चले जाते हैं जैसे कि हम पहले किसी पे एहसान कर रहे थे। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, ये जहन में होगा तो देखिए कैसे हमारे जहन, हमारी वक्त और बाकी चीजें सेट हो जाती। इवन के ये तो दावा के काम के अंदर ये सोच होनी चाहिए ना, हम खुद भी अगर हम सीखते हैं ना तो भी होता यह है कि जब चाहे कुरान को थामा और जब चाहे चले गए, ऐसे नहीं होता। कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी होती है, फिर ही चीजें असर करने लगती हैं। एक और चीज मौला इस्लाम की कौम ने उनसे कही थी, कहने लगे कि जो तुम्हारे पास गुराबा बैठे हैं ना, इनको उठाओ फिर हम तुम्हारी बात आके मानेंगे। तो नूह अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, वमा अना बितारिद अल्लज़ीना आमनू, मैं इन लोगों को कभी भी नहीं हटाने वाला जो ईमान लाए हैं, इनको नहीं हटाऊंगा, ये मेरे पास रहेंगे। तो बात क्या समझ में आती है कि जो मुसलिक होता है ना उसको बेनियाज होना चाहिए, माल से भी, किसी की माल की खिर्स ना हो, और गुराबा को भी अपनी मजलिस में वैसे ही इज्जत दे जैसे उमरा को दी जाती है। ये मुसलिह की जिंदगी का एक असूल होना चाहिए। अगर मुसलिह ने लोगों के माल और पैसे की वजह से इम्प्रेस होना शुरू कर दिया तो यकीन जाने उसकी बात में तासीर नहीं रहेगी, उसके मिशन के अंदर एनर्जी नहीं रहेगी, उसका मकसद बदल जाएगा। मुसलिह को इंसाफ करना पड़ता है, मुसलिह को जहनी तौर पर अपने आप को ऐसे तैयार करना पड़ता है कि मुझे माल नहीं चाहिए, सैलरी चाहिए ही नहीं, तारीफ चाहिए ही नहीं। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, ये वही बंदा कर सकता है। गुराबा से मोहब्बत वही करता है जो ये जिसकी नीयत होती है मुझे अल्लाह से अजर लेना है। क्यों? क्योंकि उसे पता है गुराबा उसको कुछ नहीं दे सकते। वो गुराबा को इम्प्रेस करके उनसे इज्जत तो हासिल कर सकता है, दुआएं कर सकता है, लेकिन दुनियावी तहफे तहाइफ और माल नहीं ले सकता। तो अगर अल्लाह ने कर दावा का काम तो हमसे लेना है इंशाल्लाह, कि कुरान सीख रहे हैं और सिखाएंगे भी जरूर, ये तो हमारी हमारा जिंदगी का मकसद है ना कि हमने बेहतरीन इंसानों में से बनना है। तो फिर ये जहन में रखना है कि अंबिया कैसे तबलीग किया करते थे। ये तो सिर्फ एक नूह अलैहिस्सलाम की बात है ना, बाकी अंबिया के साथ भी ऐसे ही हुआ और उन्होंने यही जवाब दिया। तो अल्लाह के नजदीक इज्जत किसकी है? ईमान वाले की, मालो दौलत वाले की नहीं है। नूह अलैहिस्सलाम का एक पूरा वाकया आप इसको खुद भी रिवाइज कीजिएगा। इसमें एक और चीज अहम बात है जो हमने सीखनी है कि जिसमें नूह अलैहिस्सलाम जब अल्लाह ने उनको तबलीग करने का मौका दिया, बहुत अरसा तक तबलीग करते रहे, फिर उन पर तूफान आया, मतलब उनकी कौम वालों को गर्क कर दिया गया, उनको कश्ती बनाने को कम दिया, वो कश्ती पे सवार हुए तो अल्लाह ने उनको दुआ पढ़ने का कहा। तो वो दुआ हमें भी याद होनी चाहिए, क्यों? जब भी हम सवार हों कश्ती पर या किसी भी सवारी पर, तो इन दुआओं के जरिए अल्लाह ताला से मदद तलब करनी है, अल्लाह की तारीफ करनी है। बिस्मिल्लाह माजरेहा व मुरसाहा, इन्ना रब्बी लगफूर रहीम, उसका चलना इसका ठहरना अल्लाह ही के नाम पर है, बेशक मेरा रब जरूर बख्शने वाला मेहरबान है। एक और दुआ है सूरह ज़ुख़्रुफ़ के अंदर है, सुभान अल्लज़ी सख़्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, पाक है वो अल्लाह जिसने इस सवारी को हमारे ताबे कर दिया जबकि हम इसको काबू में लाने वाले नहीं थे। गाड़ी पे बैठे हैं अल्लाह, हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, जितनी मर्जी अच्छी मुझे इसका तरीका आ जाए, ड्राइविंग आ जाए, हमने पलट कर तेरी ही तरफ जा रहे हैं, तो हमारी हिफाजत फरमाना।
तो सवारी पर जब बैठते हैं जो तो रेगुलर जाते हैं आप यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस के अंदर या जॉब पे, तो ये दुआएं आपको याद होनी चाहिए, जब भी सवार हो ये दुआ पढ़े, हाँ रास्ता छोटा हो या बड़ा हो दुआ जरूर पढ़नी चाहिए अल्लाह की पनाह में और अल्लाह की तारीफ के साथ। देखिए जब हम हर चीज अल्लाह की मर्जी से करेंगे तो फिर दुनिया वापिस घर आए या वहीं पे रह जाए हमेशा के लिए ना आ सके, तो भी इंसान को होता है कि मैंने अल्लाह की मर्जी के साथ अपना सफर शुरू किया था, वहां पे भी अल्लाह की मर्जी से रही, तो अगर अल्लाह ताला ने मेरे लिए कोई फैसला फर, इंसान पुरसकून होकर और मुतमिन होकर अपने सफर को आगे लेके चलता है। तो ये दुआएं आपके असाइनमेंट है, आपने इनको याद करना है और इनको इस्तेमाल भी करना है। नूह अलैहिस्सलाम की एक और बात बड़ी सीखने वाली है उनके वाक्या से, कि जब उन पर अजाब आया उनकी कौम पर, तो उनमें एक उनका बेटा भी था जो इस्लाम नहीं लाया था, उसने अल्लाह को नहीं माना, तौहीद की दावत का इनकार कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम ने उसको पुकारा कि आ जाओ, आज तुम्हें अल्लाह के सिवा कोई नहीं बचाने वाला, लेकिन पहाड़ पर चढ़ के चोटी पर चढ़ने लगा और कहने लगा मुझे कोई कुछ नहीं होगा, मैं इधर रह लूंगा। जब एक लहर आई और उसको हलाक करके ले गई, तो उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से, होता है माँ बाप के अंदर देखकर आ ही जाता है औलाद को, तो उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुबहान ताला से उसके लिए कुछ कंसेशन का मुतालबा किया होगा या नॉर्मल से इशारतन बात कही, तो अल्लाह ने फरमाया ए नूह इन्नहू लैस मिन अहलिका, बेशक वो तेरे घर वालों में हरगिज नहीं है, इन्नहू अमलुन गैरु सालिह, बेशक इसका अमल अच्छा नहीं है। तो इससे हमें एक बात समझ में आती है कि आप जितने भी करीबी क्यों ना हो किसी नेक इंसान के, नेक बंदे के, जब इस्लाम का रिश्ता नहीं होता ना, तो वो सारे रिश्ते कोई माने नहीं रखते। इवन के इस्लाम के अंदर हुक्म यह है कि जो दीन से मुर्तिद हो जाता है वो अहले याल में से नहीं रहता, उसको विरासत में भी हिस्सा नहीं दिया जाता। जो बंदा इस्लाम को छोड़कर किसी और दीन में चला जाता है, तो मुसलमान बाप कोई फर्ज नहीं कि वो विरासत में उसको हक दे, उसके मरने के बाद उसको हिस्सा नहीं मिलता। ठीक है, तो इस्लाम ही एक ऐसी चीज है जो हमें हमारे अहल वयाल को बनाती है, इस्लाम दीन पर अमल करना। तो अपने अहल वयाल के बारे में, उनके दीन के बारे में हमें थोड़ा सा शौरी तौर पर भी कोशिश करनी चाहिए और उनका जहन जो है जहन साजी करनी चाहिए, उनको तौहीद की तरफ लाना चाहिए। नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नहीं बचा सके, हम जितना भी कुरान पढ़ लें, कुरान खानी करवा लें, अपने पेरेंट्स की वफात के बाद अपने घर वालों की वफात में से कोई फोत हो जाता है उसके लिए कुरान खानी भी करवा लें, लेकिन हमारी कुरान खानी भी उनके काम नहीं आएगी, जो उन्होंने खुद किया है वही उनका काम आएगा। अपने बच्चों को भी हम रोजे मैशे अल्लाह के सामने जाके बचा नहीं सकेंगे, अगर बचाना चाहते हैं तो दुनिया के अंदर ही कोशिश करनी है। अगर कोई अजीज है, कोई मोहब्बत आप जिसे करते हैं, लेकिन उसके पास अल्लाह नहीं है, कुरान नहीं है, तो आखिरत में जाके आपका कुरान उसको नहीं बचा पाएगा। तो अगर उसको चाहते हैं ना जहन्नम के अजाब से बचाए, क्योंकि तो असल दोस्ती और मोहब्बत यही है कि आप अपने दोस्तों को आग से दूर रखें, यही होती है असल मोहब्बत। तो वो आग में हाथ डालने लगे तो आपकी रूह बिलकने लगे, तो इस दुनिया के अंदर कोशिश करनी चाहिए। वला तस इल्मी मा लैस लक बिही इल्म। अब देखिए नूह अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने मजीद सवाल करने से भी रोक दिया, कहा कि उस चीज का मुझसे सवाल ना करो जिसके बारे में तुम्हें इल्म नहीं है। नूह अलैहिस्सलाम हो सकता है अल्लाह से हिकमतें पूछते कि अल्लाह ऐसा क्यों है कि मुझे मुसलमान बना दिया और बेटा मेरा गर्क हो गया, मेरे साथ कोई भी नहीं है अहलो आल में से,
अल्लाह ने पहले कहा नूह, अल्लाह से जो सवाल कर रहे हो ना, देखो तुम्हें सोचो क्या सवाल कर रहे हो, इल्म भी है कि नहीं। इससे ना एक बात पता चलती है कि अल्लाह से तो हमें हर चीज मांग लेनी चाहिए, लेकिन ये भी जहन में रखना चाहिए कि जिससे मांग रहे हैं ना वो चीज उसकी नाराजगी का सबब तो नहीं बनती। ठीक है, अब देखिए ना, हम पेरेंट्स से कोई ऐसी चीज मांगते हैं जो उनको पसंद ही नहीं है, इजाजत चाहते हैं, तो क्या होता है, वो मानते तो नहीं है, उल्टा हमसे नाराज भी हो जाते हैं। तुम्हें पता भी है कि मुझे ये चीज पसंद नहीं है, फिर भी बार बार आप इसके तذکرے करते हैं। तो इसीलिए हमें अल्लाह सुब्हान तआला से भी ऐसी चीजों का मुतालबा नहीं करना चाहिए जिनसे अल्लाह ने मना किया है। कुछ चीजें ऐसी होती है ना जो जैसे फितरत के खिलाफ कुछ चीजें, या कोई ऐसी चीज जो आपके लिए नुकसानदेह है और आपको वो नहीं मिल रही, आपको सामने जाहिर नजर भी आता है और अल्लाह ताला ने इशारों में आपको बता भी दिया है, फिर भी आप अल्लाह से जिद लगा रहे हैं, तो वो चीजें फिर आपके लिए फायदा मंद नहीं साबित होती। इसमें इसी आयत के अंदर शाह अब्दुल कादर रहमहुल्लाह लिखते हैं कि आदमी पूछता वही है जो उसको पता नहीं होता, लेकिन मर्जी पता होनी चाहिए जिससे पूछ रहे। कहते हैं ये काम जाहिलों का है कि अगले की मर्जी ना देखे और ना पूछ, देखे बिना ही सवाल करता जाए, पूछता ही जाए। पता भी है कि अगले की मर्जी ये नहीं, फिर भी सोचे समझे बिना बोलता जाए बोलता जाए। तो जब सवाल किसी से करना है तो सवाल करते हुए जरूर अगले के वक्त का, अगले के मूड का, अगले की तबीयत का हमें अंदाजा होना चाहिए। ठीक है, उसकी मर्जी कि वो इस वक्त जवाब देना भी चाहता है कि नहीं। हो सकता है फेस टू फेस तो हम अंदाजा लगा ही सकते हैं ना कि सामने वाले की तबीयत कैसी है। फिर ऐसा होता है कि हमें मुनासिब रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो हम फिर खुद ही बदगुमान होने लगते हैं। तो ये भी एक हिकमत है और हमें कुरान से ये चीजें और रसूल मिल रहे हैं कि जब भी किसी से बात करें या सवाल करें तो अल्लाह के मामले में इतना हमें ख्याल रखना पड़ता है जो अलीम बिज़ात सुदूर है, जो हमारी नीयतों को जानता है। ठीक है, तो फिर इंसानों के मामले में भी हमें थोड़ा बहुत जहनी तौर पर अपने आप को सिखानी चाहिए चीजें। अमली काम भी यही है कि हम अल्लाह से जो मांगते हैं हमें कभी कभार गौर करते रहना चाहिए, जो चीजें मांग रहे हैं वो अल्लाह ताला को नापसंद तो नहीं है। फिर आगे हूद अलैहि सलाम का किस्सा शुरू हो जाता है। हूद अलैहि सलाम की कौम ने भी बिल्कुल ऐसे ही कहा और हूद अलैहि सलाम ने भी अल्लाह से ये अपनी कौम से कहा, इन अजरिया इल्ला अल्लज़ी फतरनी, कि बेशक मेरा अजर उसके जिम्मे है जिसने मुझे पैदा किया। तो उनकी कौम वालों ने भी उनका इनकार किया, बहुत ज्यादा उनको भी परेशान किया, अपनी कौम को समझाते रहे और कहा है मेरी कौम इस्तगफार करो। इसके बहुत से फायदे हैं और यहाँ पे जिन्होंने अपनी कौम को दो फवायदे गिनवाए बहुत ही खूबसूरत हैं, हमारे लिए भी बहुत जरूरी है। हर बंदा चाहता है उसके रिस्क में कुशादगी हो और उस मुआशरे के अंदर उसकी इज्जत बढ़े, मुआशरे के अंदर उसके कदम मजबूत हो जाए। हम बड़े बड़े लंबे लंबे वजीफे करते हैं रिस्क की कुशादगी के लिए और परेशानियों से बचने के लिए, वुस्सत के लिए, अपनी जॉब के लिए, अच्छी जॉब नहीं लग रही फिर लोगों की सिफारिशें भी करवाते हैं। तो ये बेहतरीन एक वजीफा और एक बेहतरीन जिक्र है इस्तगफार करना। आप जितना इस्तगफार करेंगे आपको अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से चीजें उतनी ज्यादा अदा की जाएंगी। यहाँ पे भी और 29वें पारे में भी अल्लाह सुब्हान ताला ने इस्तगफार के बहुत से फायदे बताए। वहां तो बेटों की भी और बारिशों और फलों की बात हुई, यहाँ पे दो चीजें उन्होंने अपनी कौम वालों को बताई कि अगर तुम इस्तगफार करोगे तो फिर क्या होगा, युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, अल्लाह आसमान से तुम पर बादल नाजिल करेंगे। बारिशों का, बादलों का आना किस चीज की निशानी है, रिस्क की ना, आसमान से बारिश बरसेंगे, क्या साली खत्म होगी उस वक्त, वो क्या साली मुबतला थी, क्या साली खत्म होगी, रिस्क अदा किया जाएगा, खाने पीने को मिलेगा। तो ऐसे ही इससे मुराद रिस्क है, माल में बरकतें हैं। तो ये एक आप एक्सपीरियंस करके देखें, अगर
माली लिहाज से थोड़े कम हो रहे हैं ना, तो इस्तगफार शुरू करें। ठीक है, चले आज से आप में से कोई एक्सपीरियंस करने के लिए आगे बढ़े, तो फिर इंशाल्लाह उसको फिर आप अपने क्लास फेलोज और दूसरों के साथ भी शेयर करें, तजर्बा हो जाएगा आपको और आप बड़े यकीन के साथ सामने वाले को बताएंगे, खुशहाली आएगी। और दूसरी चीज जो हमें अता होगी, इंसान के कदम मजबूत होने लगते हैं, ये भी उन्होंने बताया। वह यज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम, कि अल्लाह तुम्हें मजबूत करेगा, कुव्वत के साथ कुव्वत अता करेगा। तो इससे भी हमें ये मिलता है कि अगर हम कहीं पे, यानी जैसे एक लड़की है, वो एक नए घर में जाती है, वहां पे उसके कदम बड़े कमजोर होते हैं ना, इब्तदाई स्टेप्स जो उसके होते हैं, उस वक्त लोगों को खुश करने के लिए, राजी करने के लिए बड़ी तगोदो और कोशिशें शुरू हो जाती हैं। लेकिन उन सब ने एक चीज याद रखी कि अल्लाह ने क्या हमें सिखाया, उस वक्त इस्तगफार करते रहे, उठते बैठते, ये भी उस वक्त के लिए भी एक बेहतरीन विर्द है, वजीफा है, कुरान से लेने चाहिए ना। ठीक है, कुरान से लेंगे ना तो यकीन होगा कि इनाम जरूर मिलना, अल्लाह के कहने पे कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह किसी भी जगह पे कदम मजबूत नहीं हो रहे और हमें मजबूत भी करने हैं। क्या करें? इस्तगफार, इस्तगफार की बहुत सी दुआएं, अल्लाह से बख्शिश मांगते रहें, अपनी जुबान में भी, अरबी लैंग्वेज में भी, दुआओं में भी, तो इंशाल्लाह इस तरह की दोनों चीजें इंशाल्लाह हमें अता की जाएंगी। इस्तगफार के और भी बहुत से फायदे हैं, लेकिन बेसिकली जो जो 29वें जूस के अंदर है उसको भी अगर थोड़ा देखा जाए ना, तो वो दो चीजें यही मेन है। रिस्क मिलता है, औलाद के जरिए भी तो कदम मजबूत होते हैं ना, औलाद अता की जाती है। ठीक है, वहां पे इस्तगफार करने के कि अल्लाह ताला बेटों से अता, बेटों से नवाजेंगे, तो बेटे वैसे भी जब इंसान की औलाद पैदा होती है तो उसके कदम वाकई ही मजबूत होने लगते हैं। क्या करना है? इस्तगफार। थोड़ा सा मजीद आगे बढ़े तो बाकी अंबिया का भी जिक्र है, सौलेह अलैह सलाम, उनके साथ भी यही उनकी कौम ने किया। फिर उसके बाद इब्राहिम अलैह सलाम आए। इब्राहिम अलैह सलाम का जिक्र यहाँ पे गुजरे तो थोड़ा बहुत हमें देखना चाहिए कि क्या इब्राहिम अलैह सलाम के वाक्या से हमें यहाँ पे चीजें सीखने को मिली है। यहाँ इब्राहिम अलैह सलाम की जो बात हुई कि उनके पास फरिश्ते आए और आके फरिश्तों ने क्या कहा, सलाम किया उनको, और फिर उन्होंने फौरन से, उनको नहीं पता था फरिश्ते हैं, फौरन से लाके मेहमान नवाजी के लिए भुना हुआ उनके सामने गोश्त रख दिया। अब उनकी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का अंदाजा यहां से होता है कि जैसे कोई घर में मेहमान आए, कोशिश होनी चाहिए कि उसकी अच्छी मेहमान नवाजी जो भी घर में है उसके सामने ला के रख दिया जाए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को यहाँ पे फरिश्तों ने खुशखबरी दी उनकी नेक औलाद की, हालांकि उम्मीद नहीं थी ना, क्यों? क्योंकि वो बूढ़े हो चुके थे, उनकी बीवी भी बांझ हो चुकी थी, बीवी हंसने लगी, लेकिन देखें कि अल्लाह ताला से ना उम्मीद कभी भी नहीं होना चाहिए। अल्लाह जब किसी को खुशखबरी देना चाहे तो वो इंसान की ताकत, इंसान की उम्र और इंसान के माल को नहीं देखते, अल्लाह तो अपनी फजल और रहमत की वजह से कभी भी किसी को नवाज सकते हैं। फिर थोड़ा सा आगे आए तो कौमे लूत का जिक्र है, कौमे लूत की बुरी बुराइयों का और उनके पर आने वाले अजाब का। शुएब अलैहिस्सलाम का जिक्र है, मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, कैसे फिरौन के साथ उन्होंने मुकालमे किए, किस तरह फिरौन के साथ मुकाबला किया और किस तरह अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को उन सबसे बचाया और उसी के घर में परवरिश करवाई। तो इन सब वाक्या को जिक्र करने के बाद अल्लाह सुबहाना ताला अब लोगों के दिलों को, माइंड को झंझोड़े कि सब किससे क्यों बयान किए गए, आज इनका नामो निशान भी नहीं है, कहाँ गए ये सारी वादियां और इनका गुरूर और फखर, सब खत्म हो गया ना। ये सब कुछ इसलिए रिमाइंडर दिया जा रहा है ताकि इंसान का जहन खुले, इंसान अल्लाह की तरफ रुजू करे, इंसान वापिस आए, अल्लाह के पास आए।
इन्न फी ज़ालिका लआयतुल लिमन खाफ अज़ाब अल आखिरा, बेशक इन सब किस्सों के अंदर निशानी है उनके लिए जो अल्लाह के अजाब से डरते हैं। वो अजाब कौन सा अजाब? जो कब्र का है, जो अल्लाह का है, उस दिन का। ज़ालिका यौम मजमूअ, जिस दिन सारे इकट्ठे किए जाएंगे। लहुन्नास व ज़ालिका यौम मशहूद, सब लोगों के सामने नामामाल ओपन हो जाएंगे, सब गवाहियां इकट्ठी हो जाएंगी, एक दूसरे की गवाहियां दी जाएंगी। और वो दिन इतना सख्त होगा, इंसान बड़ी बड़ी बातें करता है कि मैं कभी किसी को अपनी सफाई दे रहा होता है, कभी किसी को, जुबान हमारी बड़ी तेज तराज हो जाती है ना लोगों के सामने, जब कभी हमारी कोई मिस्टेक निकाले तो हम समझाते रहते, नहीं ऐसे नहीं था, ऐसे था, मेरी नीयत तो ऐसी थी। तो लोगों को अपनी बातों में लगा तो लेते हैं, लेकिन यौम यतिला तो कल्लमु नफ्सन इल्ला बिइज्निही, उस दिन कोई भी शख्स अल्लाह की इजाजत के बगैर अल्लाह के सामने बात नहीं कर सकेगा, कोई भी शख्स बोल ही नहीं सकेगा। उस दिन कुछ लोग बदबख्त होंगे, शकी होंगे, और कुछ लोग सईद होंगे। कितनी भी अच्छी जबान, कितनी भी अच्छी बात उनको न करनी आ जाए, कयामत के दिन सब मोटिवेशनल स्पीकर्स भी गूंगे हो जाएंगे, बात ही नहीं कर सकेंगे। आज तो हम बोलते जाते हैं, पूरी दुनिया हमें सुनती है ना, चुपचाप बैठकर, कोई आगे से बोलता नहीं है। एक पूरे ऑडिटोरियम को हमने मैनेज किया होता है अपनी आवाज से, सबको अपनी तरफ मतवज्जो किया होता है, लेकिन कयामत के दिन स्पीकर सिर्फ कौन होगा? अल्लाह। और सब गर्दने झुकाए उसके सामने आ जाएंगे। यौमा युक्शफु अन साकी व युदअउना इलस सुजूदी फला यस्ततीउन। क्या होगा कि उस दिन कुछ लोग अल्लाह के सामने झुकेंगे और कुछ लोग झुकना चाहेंगे लेकिन झुक नहीं सकेंगे। बोल तो कोई नहीं सकेगा, लोग उस दिन इतने डर जाएंगे, दिल चाहेगा कि सजदे में गिर पड़े, देखे ही ना। अल्लाह की हैबत इतनी ज्यादा होगी इंसानों पर, हर एक चीज पर, ठीक है? तो उस दिन तो हमने खामोश होना, तो आज ही अपने आप को चेक करते रहे ना, कभी कभी गूंगे होके देखना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, हम शकी हैं या सईद हैं। दुआ करें कि अल्लाह हमें सईद लोगों में शामिल करें, हमें नेक लोगों में शामिल कर लिया जाए। ये भी अल्लाह की रहमत होती है, इंसान के अपने बस की बात नहीं है। मजीद एक खूबसूरत बात, अब दिल डर गए हैं, दिल चाह रहा है नेकियां करें, खुशखबरी साथ ही दे दी। अल्लाह की बातें बड़ी प्यारी हैं, पहले अंबिया के वाकयात किससे सुनाए, वहां से हमें कुछ सिखाया, फिर बाद में कब्र की और जहन्नम की और आखिरत के दिन की बातें हुई कि आखिरत में जाएंगी और अल्लाह के सामने खड़े होना है। अब यहाँ पे लोग मोटिवेट हुए, लोगों के अंदर मोटिवेशन आई कि अच्छा अब हमें थोड़ी कोशिश करनी चाहिए, लेकिन जहन में ख्याल आया इतनी जिंदगी बुराइयां करते रहे तो वो बुराइयों का हिसाब कैसे देंगे? कयामत के दिन अल्लाह के सामने खड़े हो जाएंगे, उन बुराइयों के बारे में क्या ख्यालात है, क्या माफ हो जाएंगे? तसल्ली इन الحسنات يذهبن السيئات, परेशान क्यों होते हो मेरे बंदे, नेकी के अंदर तो ताकत ही बड़ी है, नेकियां तो करो, अल्लाह बुराइयां सारी खत्म कर देंगे। जो पिछली बुराइयां की उनको नेकियों में बदल दिया जाएगा, और जो बुराइयां कर रहे हो और छूट नहीं रही, क्या करो, नेकियों में इजाफा करो, बुराइयां खुद ब खुद खत्म होने लगती हैं। हदीस में भी आता है ना कि इंसान बुराई के बाद फौरन नेकी कर ले तो बुराई खत्म हो जाती है। बुराई के बाद फौरन बुराई ना करें, अगर किसी के साथ बदतमीजी हो गई, बद अखलाकी हो गई, किसी को कुछ कह दिया तो फौरन आजिज हो जाए, अगर एहसास हो गया उसे सॉरी कर लें, अल्लाह के सामने जाके झुक जाए। लेकिन हम क्या करते हैं, किसी को हर्ट करते हैं, जब तक उस बंदे को हर्ट कर कर के उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह नहीं कर देते, हमें सुकून नहीं मिलता। ये तो एक मिसाल है ना एक बुराई की, इसके अलावा भी बहुत सी बुराइयां, बुराइयों पे बुराइयां करते हैं। नहीं, जब भी कोई गलत काम हो जाए फौरन नेकी, और अगर कोई बड़ा गुनाह नहीं छूट रहा तो उसके लिए हमें किससे मदद लेनी है? बड़ी नेकी से।
जितना बड़ा गुनाह उतनी बड़ी बड़ी नेकियां करके उस गुनाह को खत्म करें। मसलन देखें, आप एक ऐसे काम में इन्वॉल्व हैं, हम में से कोई भी, हम सभी गुनाहगार है ना, कबीरा गुनाहों में इन्वॉल्व हो जाते हैं। जैसे शिर्क है ना, तो तौहीद से शिर्क को खत्म किया जाएगा। हराम खा रहे हैं तो बिल्कुल कट ऑफ होना पड़ेगा, उसके लिए हलाल रोजी की तरफ कदम बढ़ाने पड़ेंगे। हराम रिलेशंस में है तो हमें कोई एक ऐसा हलाल एक्टिविटी ढूंढनी पड़ेगी जो उसके मुकाबले के अंदर खड़ी हो सके। क्यों? क्योंकि वो जो हमें जहनी तौर पर हम उसके साथ मुंसलिक थे, जुड़े हुए थे, उतनी ही पाए की और उतनी एनर्जी की कोई नेकी होगी तो ही हमारा ध्यान हराम चीजों से दूर होगा। बहुत से लोग कहते हैं ना हराम रिलेशन खत्म करना चाहते हैं, लेकिन हर बार वापस चले जाते हैं। दरअसल ना नेकियां नहीं फिर होती ना, हमने हमारे नफ्स ने कुछ तो करना होता है। तो फिर क्या करना है? अगर बड़े बड़े गुनाह छोड़ने हैं तो फिर बड़ी बड़ी नेकियों की तरफ आए। मसलन कोई बड़ा प्रोजेक्ट शुरू कर दें, दवा के कामों में इन्वॉल्व हो जाए, या फिर कोई ऐसी एक्टिविटी ढूंढें जिसकी वजह से कुरान के साथ जुड़ जाना, कुरान को अपनी जिंदगी के अंदर शामिल करना। फिर ये होता है कि इंसान के पास रिमाइंडर्स भी होते हैं और इंसान काबू भी पा लेता है अपने नफ्स पर। यहां से ही इस सूरत का अहतमाम होता है और जो स्टाइल के अंदर कस्सा यूसुफ शुरू हो जाता है। बहुत खूबसूरत किस्सा, अल्लाह का सबसे पसंदीदा, अहसनुल कसस, सबसे खूबसूरत बात, वाकया। सभी को पता है हम लर्निंग पॉइंट्स देखेंगे। यूसुफ अलैहि सलाम के किस्से के शुरू में अल्लाह ने कहा कि उनको, हाँ भाई, क्या हाँ भाई, अपने भाइयों और अपने वालिद के बारे में, उन्होंने 11 सितारे और एक सूरज एक चांद को देखा कि वो उनको सजदा कर रहे हैं। अब ये हाब जो है उसका जिक्र उन्होंने अपने वालिद मोहतरम से किया, तो उनके वालिद मोहतरम को पहले ही लगता था कि उनके भाई उनसे हसद करेंगे, पर करते भी थे, तो मना कर दिया कि अपने ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से ना करना। यहां से हमें कुछ बातें पता चलती हैं। हसद जो है ना, लोग कर लेते हैं और हसद की नजर भी लग जाती है और ये बहुत बुरी लगती है, बरहक है ये, ठीक है? लोग हसद करते हैं और हसद की वजह से नजर भी लगती है, इसलिए हमें कुछ प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज जो हमें हदीस की रोशनी से मिलती है कि हमें अपनी नेमतों का जिक्र तब तक दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए जब तक वो हमें पूरी मिल ना जाए, ठीक है? नेमत जब मिल जाती है ना, तब उसका इजहार करना चाहिए। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी वो नेमत नहीं मिली थी, अभी मिलनी थी इन फ्यूचर, ख्वाब था, इशारा था कि ये चीज हमें मिलेगी, तो उनके बाप ने उनको मना किया कि वो किसी से जिक्र ना करें। इसी तरह हदीस के अंदर भी आता है कि हसद से बचने के लिए अपने नेमतों के पूरा होने तक इसको छुपाया जाए। और ख्वाब के मुतालिक, ख्वाब जो आते हैं ना, अच्छे ख्वाब भी आते हैं, बुरे आते हैं, इसके मुतालिक भी कुछ लोग सवाल करते हैं कि अपने ख्वाब किसी को बताने चाहिए। ख्वाब अपने अगर अच्छे हो तब भी और बुरा हो तब भी उसमें थोड़ा एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि जो अच्छा ख्वाब होता है ना, सिर्फ उसको बताएं जो आपसे मोहब्बत करता है। अगर ख्वाब अच्छा होगा, उसमें नजर लगने का और हसद का अंदेशा होता है, तो अच्छे ख्वाब उनको बताएं जो आपसे प्यार करते हैं, मुखलिस हैं आपसे, और बुरे ख्वाब किसी को भी ना बताएं। क्यों? क्योंकि ख्वाब जब बता दिया जाता है तो उसके पूरे होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आपको कोई बुरा ख्वाब आता है, आपने कुछ टूटा हुआ या कुछ ऐसी चीज देखी है जो आपको लगता है कि इसकी ताबीर या इसके मीनिंग्स कोई अच्छे नहीं है, तो फिर वो आप किसी को नहीं बताने चाहिए। ये हदीस से भी हमें यही सबक सीखने को मिलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये बात हमें सिखाई है कि जब ख्वाब अच्छा हो तो बस मोहब्बत करने वालों को बताएं, और जब ख्वाब बुरा हो तो किसी को भी ना बताएं। आजमाइश लग रही हो तो फिर सदका दें और अल्लाह ताला से दुआ करें। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई वाकई उनसे क्या करते थे? हसद करते थे।
वो हसद इतना बढ़ गया कि उनको अपने बाप के पास देख ही नहीं पा रहे थे। वे बच्चे थे, बचपन में उनसे हंसना शुरू कर दे, तो खूबसूरत थे। और होता है जो लोग, कुछ क्वालिटीज होती है बच्चों के अंदर ऐसी कि वो माँ बाप की तवज्जो हासिल कर लेते हैं। अब ये नहीं कि बंदा अपने बहन भाइयों से हसद ही करता रहे, जिसके अंदर क्वालिटीज हो उसकी क्वालिटीज का इकरार करना चाहिए, ठीक है? उसकी क्वालिटीज को इग्नोर ना करें। आपके अंदर भी तो कोई होंगी ना, तो हम क्यों हसद करें, क्यों जेलसी फील करें? उनके हसद ने उनसे इतने बुरे काम करवाए। क्या करवाया? सबसे पहले तो वो हसद किया, एक ही है गलत बात, हसद की वजह से उन्होंने बुरी चाल चली। दूसरा गुना, पूरी प्लानिंग की और झूठ बोलकर, प्लानिंग गलत प्लानिंग के साथ, एक बुरी नीयत के साथ अपने भाई को अपने बाप से लेकर चले गए। वहां जाकर उन्होंने उनके साथ ज्यादती की, क्या की, कुएं में फेंका। एक जुल्म हुआ ना, बगैर किसी गलती के। ये भी उनकी एक मिस्टेक थी, ये भी उनका एक गुनाह था। सिर्फ एक हसद की वजह से कितने गुनाहों में वो मुलव्वस होगी। और फिर झूठ जो उन्होंने बोला, पहले भी और बाद में भी। तो हसद जो है इंसान से बहुत बड़े बड़े गुनाह करवाता है। हसद इंसान से लोगों के साथ ज्यादती करवाता है। रश्क करें, ठीक है, ये जायज है, लेकिन हसद अगर होने लगे, एक फितरती चीज है, हो जाता है, तो अपने आप को मैनेज करें। हसद से बचने के लिए उस बंदे की तारीफ करें, उसको तोहफा दें, उसकी खूबियों का जिक्र करें अपने सामने, अपने आप को उसके बारे में पॉजिटिव सोचने की तरफ लाएं, अगर किसी की हसद नहीं करना चाहते। और ये भी नहीं हम कह सकते कि हमें किसी से हसद नहीं होता, एक फितरती चीज है, ये हो जाता है, हो जाता है। सबसे पहले इकरार करना होगा ना अपने इंसान होने का, हम इंसान है, हमें भी हो सकता है, अपने बहन भाइयों से, बाजुकात अपने रिश्तेदारों से, दोस्तों से, साथ रहने वालों से, लेकिन बस मैनेज करना सीखना। अब देखिए, इतना कुछ हो गया, कुएं में फेंक दिया, आके बाप से झूठ बोला, बेबस। अब देखिए, हाथ में कुछ नहीं रहा यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाप के, बेच तो दिया, अब यूसुफ घर नहीं आए, क्या किया? वावेला नहीं किया, शिकवा नहीं किया। फसबरुन जमील, जब आपके हाथ में कुछ ना रहे तो क्या करना है? बेहतरीन सबर, खूबसूरत सबर। अब तो बस सबर ही बेहतर है। क्यों करें सबर? क्यों? क्योंकि वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून, अल्लाह जानता है सब कुछ, और अल्लाह से ही मदद मांगनी है। ये जो कुछ भी कर रहे हैं, अल्लाह ताला को इसका इल्म है, अल्लाह ही मदद फरमाएगा। और जब यूसुफ अलैहि सलाम के वालिद मोहतरम ने, यकूब अलैहि सलाम ने अल्लाह के सुपुर्द कर दिया ये कहकर, फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून, ये कहकर अल्लाह के सुपुर्द कर दिया ना। लेकिन फिर अल्लाह ने कैसे मामला संभाला, अल्लाह ने कैसे उनकी मदद की और कैसा इनाम दिया, वापस उनका बेटा अता कर दिया। अल्लाह सुबहान तआला ने उनके बेटे को कितनी रहमतों से और बरकतों से नवाजा, इतना कुछ अता किया, बादशाहत दी, मिला ना सब कुछ। अल्लाह के सबूत करके तो देखिए, हम खुद ही सोचने लगते हैं फलां ने किया होगा, फलां की गलती, फलां ने ऐसा किया। एक बार किसी मौके पर कह के देखिए, जब आपके पास कुछ ना रहे, खामोश हो, आंखें बंद करें, सब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा यसिफून, अल्लाह मेरी मदद फरमाएगा, और ये जो लोग मेरे साथ कर रहे हैं ना, अल्लाह ताला मुझे काफी है इनके मुकाबले में, मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं, मेरा रब है वो मुझे अता करेगा। एक बार रब पर मान करके तो देखें, वो आपका मान कभी भी तोड़ता नहीं है। फिर यकूब अलैहिस्सलाम के बारे में भी हम पढ़ते हैं कि जब जब दुख बढ़ा, बस इतना ही कहा, इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, कि अल्लाह के सुपुर्द है मेरा रोना धोना, मेरा जो शिकवा है सिर्फ अल्लाह के साथ है, मुझे किसी दुनिया से कोई उम्मीद नहीं। बस सबर किया उन्होंने, खूबसूरत सबर किया। यूसुफ अलैहि सलाम कुएं से निकले, अजीज मिस्र के घर तक पहुंचे, फिर वहां पे पले बड़े, बचपन गुजारा, जवानी शुरू हो गई। अब उनकी जवानी में भी कुछ खास चीजें थी जिसका जिक्र करना जरूरी है, उसका खुलासा देखते हैं। जवानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की
जब उन पर आई, अल्लाह ने उनको इल्म और हिकमत से नवाजा, अल्लाह ताला ने उनको बहुत खूबसूरती अता की, बहुत खूबसूरत थे बहुत ज्यादा, कि अज़ीज़े मिस्र की बीवी इतनी इम्प्रेस हो गई कि उनको बुराई की दावत देने लगी। खूबसूरत मर्द को देखकर बुराई की तरफ दावत देना शुरू की। खैर, यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जो भी हुआ, उनको अलग कमरे में लेके गई, 7 दरवाजे बंद किए, लेकिन अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहां पर भी बचाया। यूसुफ अलैहिस्सलाम की नीयत अच्छी थी ना, जब आपकी नीयत अच्छी होती है तो बंद कमरों के अंदर भी अल्लाह ताला आपको बुराई से बचा लेते हैं। और ये याद रखिए, अल्लाह सुबहान तआला ने ही बचाया था, कोई भी इंसान खुद बुराइयों से नहीं बच सकता, ये अल्लाह ही है जो इंसानों को बचाते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, और वैसे भी देखें कि जिन लोगों को अर्श का साया मिलना है ना, उनमें एक बंदा वो भी है जिसको खूबसूरत और जवान लड़की बुराई की दावत देती है, लेकिन वो अल्लाह से डर कर उसको इनकार कर देता है। तो ऐसे बंदे को कयामत के दिन अर्श का साया नसीब होता है। तो जब भी कोई बुराई की तरफ दावत दे, मादा करे, मोटिवेट करे, तो उस वक्त हमारे पास इतना हौसला और इतनी ज्यादा तौफीक, इतना ईमान तो होना चाहिए, और अल्लाह की मदद मांगनी चाहिए कि अल्लाह हमें उन तमाम बुरे हालात और लम्हात से बचा सके। यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगा दिया, उसने खुद बुराई की तरफ बुलाया, खुद कहने लगी कि ये मुझ पे गलत नजर रखे हुए था, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला ने उसी वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में की तस्दीक करवा दी कि यूसुफ सच्चे हैं। लेकिन अज़ीज़े मिस्र की बीवी थी, लोग उसके बारे में बाहर बातें करने लगे कि इसने तो इस लड़की को फंसाने की कोशिश की, अपने गुलाम पर ही इसका दिल आ गया और मोहब्बत कर बैठी। खैर, उसने दूसरे औरतों को भी जब बुलाया तो दूसरी औरतों ने भी यूसुफ अलैहिस्सलाम को ट्रैप करने की कोशिश की, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम बच निकले और उन पर कोई असर ना हुआ और अल्लाह ने उनको बचाया। अब ये वक्त था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को थोड़ा दूर भेजने का फैसला हुआ, घर में से ही अजीज मिस्र की तरफ से और उनके साथ रहने वालों को, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद में भेज दिया जाए। हालांकि मिस्टेक नहीं थी, सिर्फ इसलिए ताकि जो लोग बातें कर रहे हैं ना यूसुफ और उनकी अजीज मिस्र की बीवी के बारे में, वो बातें बंद हो जाए। यहाँ पे भी नाइंसाफी हुई ना, उस मुआशरे की एक नाइंसाफी और एक बुरी हसलत की एक तस्वीर हमें मिलती है कि बजाय अपनी बीवी को गलत कहने के, क्या किया, गुलाम समझकर उसको कैद में डाल दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कैद में जाना पसंद किया, कहने लगी अल्लाह मुझे ये कैद पसंद है जो मुझे बुराई से बचा सके। कितनी खूबसूरत बात कही ना उन्होंने। तो हमें भी बाज़ुकात अपनी जिंदगी के अंदर, अब बहुत सी लड़कियां कहती हैं जॉब करते हैं लेकिन वहां पे इज्जत महफूज नहीं, जॉब जरूरी है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को पढ़े, मर्द होकर बुराई से बचने के लिए उन्होंने कैद में जाना पसंद किया। तो हम घर की चार दीवारी में नहीं रह सकते, कुछ ऐसा नहीं सोच सकते जो घर रहकर किया जा सके, क्यों अपनी इज्जतें खराब करने के लिए हम बाहर निकलते हैं। अब ये भी जरूरी नहीं कि हर जगह ऐसे हो, ये उन खास लड़कियों की बात की जा रही है जो वाकई कहती हैं कि हमारे साथ बुरा होता है बाहर, हमें गलत नजरों से देखा जाता है, हमें फिजिकल होना पड़ता है। यकीन जाने चंद पैसों के लिए, किसी जॉब की प्रमोशन के लिए कितना आसान है ये। दुनिया की फायदों के लिए हम अपनी आखिरत बेच देते, कभी सोचा कितना बड़ा गुनाह करते हैं। यकीन जाने ये किसी एक का किस्सा नहीं, ऐसे हजारों केसेस आते हैं हमारे पास जिसमें लड़कियां अपनी दुनियावी रुतबे मुकाम और प्रमोशन, बहुत सी और चीजों के लिए, पैसों के लिए, दुनियावी आसाइशों के लिए ट्रैप किया जाता है, हो जाती है।
हम औरतें होकर अपनी इज्जत की हिफाजत नहीं कर पा रही, तो यूसुफ अलैहि सलाम मर्द होकर बच निकले अल्लाह की रहमत से। क्या कहा, मुझे कैद पसंद है इस बुराई से, बेहतर है मेरे लिए कैद। ये अपने लिए जिंदगी का असूल बना दे, जहां इज्जत महफूज नहीं वहां आपको करोड़ों भी मिल रहे हैं ना, कहीं मुझे 1 करोड़ मेरी जूती की नोक पे भी नहीं है। मेरी इज्जत मेरे लिए सबसे जरूरी चीज है, और अल्लाह से दुआ किया कर अल्लाह जिंदगी में ऐसे मौके आए ना कि हमें बाहर निकलना पड़े। हमें वो इज्जत पसंद है जो हमें घर में रह के मिलती है, और यही औरत का हुस्न है, औरत की खूबसूरती है। अल्लाह हम सबको इज्जतदार लोगों में शामिल करे, और अल्लाह हम हमारे नजरियात को इस्लाम के मुताबिक बनाए, हमारे कॉन्सेप्ट इस्लाम के मुताबिक हो। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान ताला हमारे लिए बेहतरीन राह चुने, हमारी पाकीज़गी हिफाजत करें, हमें हयादार बनाए, हमें बापर्दा लोगों में शामिल करें, जिनकी नज़रों के अंदर भी हया हो, जिनके दिलों के अंदर भी पाकीज़गी हो, जिनके नीयतों के अंदर खोट ना हो। अल्लाह लोगों की बुरी नज़रों से हमें बचा के रखे। अल्लाह सुब्हान ताला जिंदगी में कभी भी ऐसे हालात ना आए कोई हमें ट्रैप भी कर सके, हम नहीं बच सकेंगे। अल्लाह हम बड़े कमजोर हैं, हमारे अंदर ईमान की बड़ी कमी है। यूसुफ अलैहि सलाम तो नबी थे, वो बच गए, और आपकी रहमत थी उन पर। अल्लाह हम बड़े कमजोर हैं, हम घर बैठकर भी अपनी सोचों को पाक नहीं कर पाते, बाहर निकल कर कैसे कर पाएंगे। अल्लाह हम सबको बचा के रखना, हमारी नजरों को, हमारी सोचों को, हमारी दिलों की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी नजरों के अंदर पाकीजगी पैदा कर दे, हमारी नजरों में हया पैदा कर दे, हमें बुरे शर से महफूज रख, हमें बुरी अट्रैक्शन से महफूज रखना। अल्लाह हम तुझसे इल्तिजा करते हैं, हमारी इज्जतों की हिफाजत करना, हमारी नस्लों की इज्जतों की हिफाजत करना, हमारे साथ रहने वाले लोगों की हिफाजत फरमाना। ये औरत की सबसे बड़ी खूबसूरती यही है, हम इमानत है ना। अल्लाह हम खयानत नहीं करना चाहते, हम जिसकी इमानत है उस तक ऐसे ही पहुंचे खूबसूरत अंदाज में। हम बिकना नहीं चाहते, हम यूज नहीं होना चाहते, हम पाक रहना चाहते। अल्लाह खुद इतनी ताकत नहीं है, हमें दुनिया अट्रैक्ट कर लेती है, हमें दुनिया अपनी तरफ खींच लेती है, लेकिन अल्लाह आप चाहें तो हम बच सकते हैं ना। अल्लाह हमें बचा लेना, हमें दुनिया की ये जो लुभाने वाली बातें हैं अल्लाह हमें इससे महफूज रखना। हम लफ्जों के उलझनों के अंदर, लफ्ज अदाओं में ना आ सके, जो लफ्जों की अदाएं है ना, ये इंसान की बहुत बड़ी आजमाइश होती है। यही तो है जो हमें रस्तों से हटा देती है, जो सिरात मुस्तकीम से हटा देती है। अल्लाह हमारे अंदर कुरान की इतनी मोहब्बत पैदा हो जाए कि जब भी कोई बुरी नजर हम पे पड़ने लगे तो हमारे अंदर की रेड लाइट ऑन हो जाए, अलार्म बजने लगे, हमें पता हो कि यहाँ हमें किस चीज की जरूरत है, हम फौरन से अल्लाह आपके पास आकर अपनी काउंसलिंग करवा सके, अपने ईमान के बचाव के लिए मदद तलब कर सके। अल्लाह हम आपको अपने सबूत, आपके सबूत करते हैं आज, जैसे यूसुफ अलैहि सलाम को किया था यकूब अलैहि सलाम ने, आपके सबूत। हमारी हिफाजत फरमाना, हमें बचा लेना दुनिया आखरत की जिल्लतों रुसवाइयों से, हमारे माँ बाप की इज्जतों की हिफाजत फरमाना। हम दुनिया में भी रुसवा नहीं होना चाहते, आखरत के अंदर भी अल्लाह हम झुकना नहीं चाहते, रुसवा नहीं होना चाहते। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरती हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ.